स्लाइडिंग के कंट्रोल कार्ड के लिए ये इस तरह यहाँ पे जो ये है वाईफाई लिखा है, यहाँ पे ये ऊपर वाले इसमें 7 जैक हैं, ये यहाँ पे ऐसे करके लग जाएगा। ठीक लगा है। ये आपको यहाँ पे एलईडी इंडिकेटर है, इससे पता चल जाएगा अगर लाइट ऑन हो गई तो ये ठीक लग गया है। अभी आपको जो इसका एप्लीकेशन है जिसके साथ पेपर आ रहे हैं ना, इस पेपर पे स्कैन करेंगे तो आपका ये एप्लीकेशन डाउनलोड करने के देगा। उस पर रजिस्टर करने के बाद आप उसको खोलो स्मार्ट लाइफ, ये मेन्यू आ जाएगी। जब आपकी सेटिंग हो गई आप इसको ऐड करने के लिए यहाँ ऊपर कॉर्नर में प्लस बटन दबाएंगे। ये यूजुअली क्या होगा, अगर आपका ये रेंज में है तो ये अपने आप दिखा देगा डिवाइस टू बी ऐड। इसमें आप अपना वाईफाई 2.4G वाला ही वाईफाई होना चाहिए। अगर वहाँ पे वो 5GH वाला पासवर्ड हुआ वो नहीं चलेगा। इसमें वाईफाई का पासवर्ड ऐड कर देंगे। ये शुरू हो गया बीइंग एडेड। ये ऐड सक्सेसफुली डन। ये आपका ऐड हो गया है। ओपन, क्लोज, ओपन, स्टॉप। ये रिले में काम कर रहा है।